क्या आप जानते हैं कि जमीन पर मौजूद तमाम चींटियां मिलकर लगभग उतना ही वजन रखती हैं जितना कि तमाम इंसान? जी हाँ, ये सुनने में अजीब लग सकता है, लेकिन हकीकत ये है कि जमीन पर मौजूद चींटियों की तादाद इंसानों से लाखों गुना ज्यादा है। अगर हम दुनिया की तमाम चींटियों के वजन को जमा करें तो ये करीब 70 लाख टन बनता है, जो कि इंसानों के मजमूई वजन के बराबर है। ये हैरत अंगेज हकीकत हमें ये सोचने पर मजबूर करती है कि हमारी दुनिया में कितने हैरान कर देने वाले राज छुपे हुए हैं, जिन्हें हम रोजमर्रा की जिंदगी में नजरअंदाज कर देते हैं। क्या आपको ये हकीकत मालूम थी? अपनी राय कमेंट्स में शेयर करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।